रेगिस्तान में एक तोता रहता था। उसके पास रहने के लिए कोई घर नहीं था। गर्मी और धूप से परेशान होकर उसने सोचा, मुझे अपना पक्का घर बनवाना चाहिए। तोते ने फोन किया और घर बनाने वाले मिस्त्री को बुलाया। थोड़ी देर बाद गाड़ियों में सामान आया और मिस्त्री ने मिलकर तोते का सुंदर सीमेंट का घर बना दिया। जब घर बन गया तो तोते ने सोचा, अगर घर में दोस्त ना हो तो ऐसे घर का क्या फायदा। फिर उसने अपने दोस्तों को अपने पास बुला लिया। अब तोता अपने दोस्तों के साथ खुशी खुशी रहने लगा।